पहाड़ों के उस पार जाने का वक्त आ गया है। मैं आना जा रही पहाड़ों के उस पार, मुझे तो उल्टी हुआ है और सबसे बड़ी दिक्कत वहाँ हगने की। हगूंगी कहाँ मैं? तेरे हगने के लिए 5 किलो की बंदी खाया तो मैं। चलो ले लो। पापा, अब दुनिया की कोई भी ताकत हमें अलग नहीं कर सकती। पर जिससे मैं तेरी शादी कराऊंगा ना, वो तुझे पेरिस घुमाएगा। पापा जल्दी चलो, मुझे पेरिस जाना, मेरी शादी करा दो। पापा चलो। नहीं